भारत और चीन एशिया की अर्थव्यवस्था के दो इंजन आज मिलकर दुनिया के लिए बदलाव की ताकत बन रहे हैं। जैसे दो तेज रफ्तार इंजन साथ दौड़ते हैं, वैसे ही भारत और चीन मिलकर एशिया को आगे ले जा रहे हैं। भारत और चीन की कुल आबादी दुनिया की 35% के करीब है। ये दोनों देशों की ताकत ही है। इनकी संयुक्त जीडीपी है $23.4 ट्रिलियन, यानी पूरी दुनिया की 20% अर्थव्यवस्था। भारत चीन की दोस्ती सिर्फ एशिया ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लिए लाभदायक है। मिलकर दोनों देशों की जिम्मेदारी है एक समान और व्यवस्थित बहुध्रुवीय विश्व की दिशा तय करना। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो जरूर लाइक और सब्सक्राइब कीजिए